आज की रेसिपी है ये कोरोना का काढ़ा। इसे आप पी के देखिएगा, ये बहुत आपको फ़ायदा करेगा। इसमें सबसे बढ़िया जो रेसिपी में जो औषधि है वो है कुटकी, और कुटकी सेहत के लिए बहुत इमरत है। इसको आप पिएंगे तो आपकी सारी परेशानी लीवर में इनकी सारी खराबी मिटेगी और ये आपको इम्यूनिटी बढ़ाएगी। दादी की रेसिपी देखने के लिए सब्सक्राइब का बटन नीचे का दबाइएगा और आगे की मेरी रेसिपी और देखिएगा। कोरोना जैसी महामारी फैल रही है, उन सब के लिए ये बहुत बढ़िया नुस्खा है। अगर आप इनको बना के देखेंगे और लेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। ये लीवर के लिए भी फ़ायदेमंद है, पीलिए के लिए भी बहुत ज़्यादा एकदम परफेक्ट है। इसको आप एक बार बना कर पी के देखिएगा। ये कड़वी ज़रूर है लेकिन इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आपको मैं बताती हूँ। ये कुटकी है 20 ग्राम, ये कुटकी है 20 ग्राम कुटकी है। ये लीवर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये धना है 10 ग्राम, किलो है ये 10 ग्राम है, और ये सौंठ है 5 ग्राम है। 5 ग्राम ये काली मिर्ची है, 5 ग्राम ये हल्दी है टर्मरिक पाउडर, और ये मिश्री 50 ग्राम, और ये तुलसी है। तुलसी 15-20 पत्ते लेने का है। इन सब का बारीक पीस के चूरन बनाना है। अभी ये सब सामान को आपको अच्छी तरह से धूप में सुखा लेना है ताकि इसकी सीलन निकल जाए और पीसने में परेशानी ना हो। और सुखाने के बाद में फिर आप इनको मिक्सर में डालना। ये दवाई हमारी पीस के तैयारी हो गई है। अब इस काढ़े को बनाने के लिए ये आधा गिलास पानी लेने का है और इसमें 1 चम्मच ये दवाई डालना है। डाल के इसको उकालना है। उकाल के काढ़ा बनाना है और इसको आधा कप रहना है। उकाल के इतना उकालना है कि इसको सिर्फ आधा कप पानी रह जाए और उसको फिर छान के और पीना है। ये आप काढ़ा बना के पिएंगे तो इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा और इम्यूनिटी बढ़ेगी और हर बीमारी से ये फ़ायदा करेगा। कुटकी पीलिया में भी और इनके सबके लिए बीमारी के लिए इमरत है। आप इसको अगर लेंगे काढ़े को तो आपको खुद को मालूम होगा कि हाँ हमें फ़ायदा हुआ है। तो आप इसको लेके देखिएगा और बना के और पी के देखिएगा। बाकी ये बची हुई दवाई है, ये अच्छे एयरटाइट डब्बे में भर के रखना और 1 चम्मच सुबह भिजो के शाम को पीने का है और शाम को भिजोना वो सुबह पीना है। और आधा गिलास पानी में इसको 1 चम्मच दवाई को डालना है और आधा कप पानी रह जाए इतना उसको उकालो और फिर छान के पीने का। ये काढ़ा बन के तैयार है। ऐसे ये आधा कप हो गया उबल के। ऐसे रोज़ सुबह भिजो के रात को इसको उबाल के पीने का है 1 चम्मच, और रात को भी 1 चम्मच इसमें कप में ये कांच के किसी बर्तन में भिजो के सुबह पीने का है काढ़ा बना के। दादी की रेसिपी देखने के लिए सब्सक्राइब का बटन नीचे का दबाइएगा और आगे की मेरी रेसिपी और देखिएगा। धन्यवाद।